आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं चाइनीज़ वाइट आर्टिस्ट वाटर कलर कैमल के। और यह कलर काफ़ी यूज़फुल है जो कि हमें ऑफ़लाइन अवेलेबल नहीं मिल पाते हैं और यह इस टाइम मुंबई पर अवेलेबल है। इसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और आपको ऑनलाइन फ्लिपकार्ट, अमेज़न में आपको 5 ml से लेकर 20 ml तक के या फिर उससे ऊपर आपको सेट मिल जाता है। और अगर आपको सिंगल कलर की और ज़्यादा एमएल की ज़रूरत है तो आप द कैनवैसो या फिर हिमालय फाइन आर्ट वेबसाइट से आप मंगा सकते हैं।